हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में आप लोग के लिए आई हूँ साउंड ऑफ एनिमल्स, यानी इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, जानवरों की आवाज। तो चलिए आप लोग को वीडियो में दिखाती हूँ मैं। पहला एनिमल है लायन, LION, लायन। लायन की जो साउंड होती है बच्चों, वो होती है रोर, ROAR, रोर। रोर मीन्स होता है दहाड़ना, दहाड़ना। डॉग, DOG, डॉग। डॉग की जो साउंड होती है वो होती है बार्क, BARK। इसका हिंदी मतलब होता है भौंकना, भौंकना। HORSE, हॉर्स। हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा। घोड़े की जो वॉइस होती है नेग, नीग, NEIGH, नीग। इसका हिंदी मतलब होता है हिन हिनाना, हिन हिनाना, हिन हिनाना। बर्ड, बर्ड मीन्स होता है चिड़िया, BIRD, बर्ड। बर्ड्स मीन्स होता है चिड़िया। इसकी वॉइस होती है चर्प, CHIRP। इसको हिंदी में कहते हैं चहचहाना, चहचहाना, चहचहाना। और देखिए मंकी, MONKEY, मंकी। मंकी मीन्स होता है बंदर। इसकी जो वॉइस होती है उसको कहते हैं चैटर, CHATTER। इसका मतलब हिंदी में होता है कटकटाना, कटकटाना, कटकटाना। सिप, सिप मीन्स होती है भेड़, SHEEP। सिप मीन्स भेड़। भेड़ की जो वॉइस होती है इंग्लिश में उसे कहते हैं ब्लीट, ब्लीट, BLEAT, ब्लीट। हिंदी मतलब होता है मिमियाना, मिमियाना। अब देखिए बच्चों स्नैक, स्नैक मीन्स होता है सांप, SNAKE। स्नैक मीन्स सांप। इसकी वॉइस होती है हिज, हिज मीन्स होता है फुफकारना, फुफकारना। क्रो, CROW, क्रो मीन्स होता है कौवा। इसकी जो वॉइस होती है काव, काव। हिंदी में भी इसको काव काव ही बोलते हैं, काव, काव काव। एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स होती है हाथी, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। इसकी जो वॉइस होती है वो होती है ट्रम्पेट, TRUMPET, ट्रम्पेट। इसको हिंदी में बोलते हैं चिंघाड़ना, चिंघाड़ना, चिंघाड़ना। CAT, कैट। कैट मीन्स बिल्ली। बिल्ली का होता है म्यू, इंग्लिश में इसे बोलते हैं म्यू। वॉइस को, इसकी वॉइस को इंग्लिश में बोलते हैं म्यू और हिंदी में बोलते हैं म्याऊ। आप लोग के घर में बिल्ली है तो देखे होंगे, उसकी वॉइस सुने होंगे, बिल्ली को देखे होंगे और उसकी वॉइस को सुने होंगे आप लोग, म्याऊ। तो आई होप कि बच्चों आप लोग को एनिमल साउंड आज पता चला होगा। तो वीडियो को बताइएगा, लास्ट तक देखिएगा और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कैसा लगा।